Hello, Acho. Let's hit the given question. The question says hitting a drum harder makes the sound option A higher, option B lower, option C louder, option D softer. So इस question को समझने के लिए we need to understand about the concept of the production of sound. How sound is produced. So sound wave की हम बात करेंगे यहाँ पे. So it is produced due to the to and fro motion, to and fro, or we can say back and forth motion of an object, we can say. This creates sound. ठीक है. अब यहाँ पे हम बात करते हैं. हमें बोला गया हिटिंग द ड्रम हार्डर. हमने ड्रम देखा है. लेट्स सपोज दिस इज द सरफेस ऑफ द ड्रम एंड अगर हम इसको स्टिक से बहुत जोर की हिट करते हैं तो लाउडर साउंड इज प्रोड्यूस. क्यों? क्योंकि ये जो है ज्यादा वाइब्रेट करने लगता है. तो वी कैन राइट हिटिंग हार्डर leads to the harder vibration, or we can rather say to the larger vibration of an object, or we can say of drum. Object यहाँ पे drum है basically, right? Hitting harder leads to the larger vibration of drum that produces. अब ये लार्जर वाइब्रेट, इसका जो वाइब्रेशन होगा काफ़ी ज़्यादा होगा. सो ये क्या करेगा, ये जो मीडियम पार्टिकल है उसको काफ़ी ज़ोर से वाइब्रेट करेगा ये. ठीक है ना. तो इस तरीके से साउंड विल बी क्रिएटेड. और वी कैन से हिटिंग हार्डर विल टेंड टू द प्रोडक्शन ऑफ लाउडर साउंड दैट प्रोड्यूसेस louder sound. So from the options given we can say option C will be the correct answer for this. And यहाँ पे हमने louder ही मार्क क्यों किया, we can see के higher ये softer और lower है तो एक जैसे options हो सकते हैं. ठीक है. lower का मतलब है कम, राइट. softer का मतलब भी है light sound. ठीक है. तो इन दोनों को तो reject किया जा सकता है. अब हम higher की अगर हम बात करें और louder की, तो louder will be the answer. क्यों? because loudness एक जो term है, loudness that depends on amplitude, राइट. लार्जर वाइब्रेशन जो हमने यहाँ पे लिखा है ना, उसका मतलब ये है कि एम्पलीट्यूड बहुत ज़्यादा है इसका. एम्पलीट्यूड बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है जिसकी वजह से हम कह सकते हैं कि लाउडनेस, एम्पलीट्यूड बढ़ने की वजह से लाउडनेस बढ़ जाती है. तो लाउडनेस इज द फैक्टर दैट डिपेंड्स अपॉन द एम्पलीट्यूड, जो कि कैरेक्टरिस्टिक है साउंड की. ठीक है ना. हमने 4 कैरेक्टरिस्टिक्स पढ़ी हुई है, लाउडनेस, पिच एंड वी हैव स्टडीड अबाउट द क्वालिटी. ठीक है. तो ये 3 चीज़ें हमने जो पढ़ी हैं कैरेक्टरिस्टिक ऑफ साउंड, उसमें हमने पता है कि एम्पलीट्यूड जो है वो लाउडनेस पे डिपेंड करता है. और लार्जर वाइब्रेशन इंडिकेट्स लार्जर एम्पलीट्यूड. तो यहाँ पे हम लिख देंगे लार्जर वाइब्रेशन इंडिकेट्स लार्जर एम्पलीट्यूड. और लार्जर एम्पलीट्यूड का मतलब है लाउडनेस ज़्यादा होगी, या फिर लाउडर बोल सकते हैं हम इसको, लार्जर amplitude. So option C is the correct answer for this. So I hope you understood the solution. All the best.